नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे छोटे पंछियों के बारे में। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 10, लेसर गोल्डफिंच। एवरेज लेंथ 10 सेंटीमीटर और एवरेज वेट 10 ग्राम्स। ये पंछी ज़्यादातर नॉर्थ अमेरिका एंड बहामास में मिलते हैं और ये पंछी के ऊपर वाले हिस्से में ज़्यादातर येलो कलर दिखता है। नंबर 9, द गोल्डन हेडेड सिस्टिकोला। इस पंछी को और एक नाम से जाना जाता है जो कि है ब्राइट केप्ड सिस्टिकोला। इस पंछी का एवरेज लेंथ है 10 सेंटीमीटर एंड एवरेज वेट 8 ग्राम्स। ये पंछी ज़्यादातर ऑस्ट्रेलिया और अलग अलग 13 एशियन कंट्रीज में मिलते हैं। इस पंछी के मेटिंग टाइम में इसका कलर रहता है गोल्ड और इन पंछियों का एक बहुत बड़ा पॉपुलेशन है। वर्दी। इस पक्षी का एवरेज लेंथ है 10 सेंटीमीटर और एवरेज वेट है 7 ग्राम्स। ये पंछी ज़्यादातर नॉर्थ अमेरिका में देखने को मिलते हैं और इस पक्षी के अंडे ब्राउन कलर के होते हैं और ये पंछी ज़्यादातर स्प्रिंग में ही मेटिंग करते हैं। नंबर 7, दी ब्राउन गेरीगॉन। ये पंछी ज़्यादातर 10 सेंटीमीटर लंबे होते हैं और 6 ग्राम तक वजन होता है इनका। और इन पंछियों के ऊपर भाग पे ऑलिव ग्रे या फिर ऑलिव ब्राउन का कलर होता है और इनके जो खाना होता है वो ज़्यादातर इंसेक्ट्स ही होते हैं। नंबर 6, आर्डलोट या स्पॉटेड आर्डलोट। ये पंछी ज़्यादातर 9.5 सेंटीमीटर होते हैं एवरेज में और इनका वेट होता है 6 ग्राम्स। ये पंछी ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं और ये पंछी ज़्यादातर पेयर्स में और ग्रुप्स में रहना पसंद करते हैं।
नंबर 5 द सिंपल फायरक्रेस्ट और कॉमन फायरक्रेस्ट। इनका एवरेज लेंथ होता है 9.3 सेंटीमीटर्स और एवरेज वेट होता है 5.5 ग्राम्स। ये पंछी ज़्यादातर यूरोप और ब्रिटेन में देखने को मिलते हैं और इनके बहुत ज़्यादा बड़े पॉपुलेशन होते हैं। तो आप इसको देखकर बोल सकते हैं कि इसको फायरक्रेस्ट क्यों कहा जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं। नंबर 4 डॉग गोल्डक्रिस्ट। इनका एवरेज लेंथ होता है 9 सेंटीमीटर्स एंड एवरेज वेट होता है 5.7 ग्राम्स। फायरक्रेस्ट की तरह गोल्डक्रिस्ट के सिर के ऊपर भी एक क्राउन जैसा है और यूरोप में इसे बोला जाता है किंग ऑफ द बर्ड और ये ज़्यादातर मैक्रोनेशिया एंड आइसलैंड में देखने को मिलते हैं। नंबर 3 बी वीबिल। इनका एवरेज लेंथ होता है 8 सेंटीमीटर्स, एवरेज वेट 6 ग्राम्स। ये ज़्यादातर मेनलैंड ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलते हैं और जगह के हिसाब से इनका कलर भी अलग अलग होता है। ये पैर्स में अप टू 8 ग्रुप में रहकर घोंसला बनाते हैं और ये पेड़ों को अपनी हेल्थ बनाए रखने में मदद भी करते हैं। नंबर 2 द कोस्टर्स हमिंगबर्ड। इनका एवरेज लेंथ होता है 8 सेंटीमीटर्स एंड एवरेज वेट होता है 3 ग्राम्स। ये ज़्यादातर फूलों के रस पीते हैं और कभी कभार ही कुछ कीड़े मकोड़े खा लेते हैं। इनका जो चोंच होता है बहुत लंबा होता है। ये ज़्यादातर साउथ वेस्ट यूनाइटेड स्टेट्स में या फिर नॉर्थ वेस्ट मेक्सिको में देखने को मिलते हैं। ये ज़्यादातर मौसम के हिसाब से अपना जगह बदलते भी रहते हैं। At last, not the least, number 1 bee hummingbird, world's smallest bird. Average length 5 to 6 centimeters, average weight 1.7 grams. ये पंछी भी ज़्यादातर फूलों के रस ही पीते हैं और इनका जो फीमेल होते हैं उनका वेट 2.6 ग्राम होता है, यानी मेल से फीमेल का वेट थोड़ा ज़्यादा होता है।
ये पंछी एक बार में 2 ही अंडे देते हैं और ये पंछी एक दिन में लगभग 1500 फूल घूम लेते हैं। इनका फ्लाइंग स्पीड है 40 to 48 किलोमीटर पर आवर और विंग स्पीड है 80 से 200 टाइम पर सेकेंड। ये पंछी ज़्यादा से ज़्यादा 10 साल और कम से कम 7 साल तक जी लेते हैं। ये जो हॉमिंग बर्ड है ये ज़्यादातर क्यूबा में एंड वेस्ट इंडीज़ में देखने को मिलता है।